तीनों तारें छिल के पहले आरदी जोड़ लगा के इसकी रोटेशन चेक करेंगे, फिर इसको जो है मैं पक्का फिक्स कर दूंगा। आप चाहें तो एक तार को पक्का फिक्स कर दें, दो तारों को आरदी जोड़ लगा के बाद में इसकी रोटेशन चेंज कर लीजिएगा। पहले हम रोटेशन चेक करते हैं, तो इसकी जो रोटेशन है वो एंटी क्लॉकवाइज होती है, तो पहले आप इसको चेक कर लें। अब मैं भी यहाँ पे परेशान हो गया कि मसला वहीं का वहीं है, लेकिन बाद में जब मैंने देखा तो एक इसकी तार उतरी हुई थी। अब मैंने दोबारा इसकी तार लगा दी, तो अब चेक करते हैं। ये तो दोस्तों जैसा कि भी आपने देखा है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का पंखे ने स्टार्ट लिया और बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, तो इसकी रोटेशन भी बिल्कुल ठीक है। अब ये तीनों तारें हमने जिस तरीके से लगाई थी उसी तरीके से हम इसको जब पक्का कर देंगे, जैसा कि पक्के जोड़ लगा के इसके ऊपर भी मैं स्लीवें चढ़ाऊंगा। तो ये तारें कुछ इस तरीके से आपने जो है लगानी है, इसका कोई मुख्तलिफ नहीं होता। यानी कि अगर इसकी रोटेशन चेंज हो जाए तो कोई भी दो तारें आप अदली बदली कर देंगे तो वो उसकी रोटेशन जो है सीधी हो जाएगी। अब यहाँ पे जो है स्लीवें वगैरह चढ़ा के इसके मैं पक्का जोड़ कर दूंगा।